ख्वाजा मुद्दीन था वो 25 मार्च उन्नीस सौ चौबीस को हैदराबाद अक्कन में अपने नाना मुलाज शरीफ के घर पैदा हुए बुनियादी तलीम हिंदुस्तानी से हासिल की और उसके बाद तकसीम हिंद के बाद पाकिस्तान को अपना मस्कन बनाया दरसो तदरीस के शोबे से हमेशा वाबस्ता रहे और इसी में नाइनटीन नाइन में एक स्कूल बहादुरिया अर्जुन के नाम से मंसूब किया जिसके लिए एक अजीब और एक मुखलिफ़ किस्म का काम उन्होंने किया कि एक खेल जवाल हैदराबाद लिखा और उस खेल की आमदनी से उस स्कूल की बुनियाद बुनियादी काफ़ी लोग उसमें तालीम हासिल करते रहे और बहुत मशहूर रहा खालिद साहब ने अपनी बात कहने के लिए तनजिया पैदाई का इंतखाब किया उनके ड्रामों में न प्लॉट है न कहानी ना ही ड्रामाई नुक़रू जो कि मगरबी ड्रामे की बुनियादी सतून अलबा शदतर जरूर मौजूद है तासे तासे और वो उनके जुमलों से पैदा अब मैं दावत गुस्तगू दूँगा इस मुल्क के नाम पर फनकार की जिनकी कहना सूरज को चिराग दिखाने की मतदाद है मुनवर सईद साहब अदाई के फन में उसाद उस मोहतरम की हैसियत रखते हैं आपने हमेशा क्वालिटी को मद्द नज़र रखा और अपने हदफ को क्वान्टिटी की नज़र न होने दिया ख्वाजा साहब का मशहूर जमाना खेल मिर्सा पंद्रह रोड पर मैं अदाकारी की और ख्वाजा साहब के मुकालमों को अवज कमाल अवतीन आपकी भरपूर में कहते हैं मुनवर को। बहुत बहुत शुक्रिया अहराब मैं मोहन भाई कहता हूँ दुनिया उन्हें खाजा मन दिन कहती है लेकिन मैंने हमेशा मोहन भाई कहा और हमेशा मोहन भाई ही कहता रहूँगा क्योंकि उन्होंने हमेशा मुझे अपने छोटे भाइयों की तरह समझा और उतनी ही मोहब्बत उतना ही प्यार दिया ख्वाजा मदिद्दीन साहब हमारे ड्रामे के हवाले से बाबा ड्रामा कहलाते उसकी वजह यह है कि जब ख्वाजा साहब हैदराबाद से हैदराबाद दक्कन से चंद नागजीर वजुहत की वजह से निकल कर पाकिस्तान तशरीफ लाए तो आने से पहले उनके इस एक बहुत बड़ा नाम था महीद्दीन साहब का और वो मुतासर थे तकरीर और दूसरे लवाजमात में नवाब बहादुर या जंग से यहाँ आने के बाद खाल साहब ने जहाँ और बहुत से ड्रामे लिखे सबसे पहला ड्रामे लिखा उन्होंने जवाज हैदराबाद ये पचास ग्रामीण के रिहाई का वाक़ है तो उस ड्रामे के लिखने की वजह सबसे बड़ी ये थी कि बहादुर यार जंग स्कूल कायम करने का इरादा किया गया जो उनके बहुत से साथियों ने मिल के किया था उन साथियों में अकबर हुसैनी साहब जो ख़ार साहब के बहुत ही प्यारे दोस्त थे और ख़ार साहब को वो असेस्त भी किया करते थे डायरेक्शन में उन्होंने अदाकारी भी की इब्राहिम जलीस साहब थे और अजीज़ काटुलजी साहब ये लोग थे जिन्होंने मिल के ये कोशिश की कि एक स्कूल कायम किया जाए और वो स्कूल हो जंग स्कूल के नाम से उसके लिए जाहिर है पैसों की ज़रूरत थी तो खास साहब ने ये ड्रामा लिखा जवानी हैदराबाद और इससे जितना कुछ भी हासिल हुआ पैसों के हवाले से वो सारे का सारा इस, इस स्कूल को कायम करते देते दे दिया गया और आज वो स्कूल एक बहुत बड़ा नाम समझा जाता है ये स्कूल है हैदराबाद कॉलोनी में आ, जेल रोड पर और माशाल्लाह और कामयाब स्कूल है ये वो स्कूल है कि जहाँ से हमारे अनवर मकसूद साहब ने भी तालीम हासिल की और वो खान साहब के अनवर मसूद शागिदे हैं आज उन्हें यहाँ होना था लेकिन चंद नादुल वजूहत की वजह से वो आ नहीं सके अल्लाह उन्हें अच्छी तरह से सेहत से नवाजे लेकिन बाहर उनका दिल मुझे यकीन है कि यही होगा तो मोरी भाई ने जवाल हैदराबाद लिखने के बाद जो दूसरा ड्रामा लिखा वो लिखा नया निशान। ये था आ, हमारे लियात अली खान साहब वज़ी अजम थे उन्होंने हिंदुस्तान का जवाब दिया था एक मक्का दिखा के और उस मुक्के को नया निशान के नाम से मनसूख करके मोहिन भाई ने यह ड्रामा लिखा नया निशान लेकिन जैसा हमेशा होता आया है इस पर ज़रा कुछ हिंदुस्तान ने हंगामा किया और हमारे यहाँ जो उस वक्त अरक इतदार थे उन्होंने उस ड्रामे को बहुत करा दिया खैर उसके बाद बाबा उर्दू डॉक्टर मोहि अब्दुल्ला साहब ने ये कहाम साहब को बुला के महिन भाई को कि भाई तुम लिखो एक ड्रामा ये पचासवीं सालगिरह गिरा हो रही है हमारी उर्दू तरक्की उर्दू की उसके लिए तो मोहित भाई ने वो ड्रामा लिखा लाल किले से लालू हेत इसका पहला नाम था ताजमहल से तीन नट्टी लेकिन वो बहुत ही कुछ अजीबोगरीब अंदाज से वो ड्रामा लिखवाना चाहते थे जो बहुत महंगा पड़ रहा था तो मोहित मैंने कहा कि मैं ये ये ड्रामा लिखता हूँ आप ज़रा लीजिएगा वो लिख ले के लेके गए तो बाबा उर्डू ने देखा बहुत पसंद किया तो उन्होंने कहा ठीक है ये करो वो लाल किले से लालू खेल ये हुआ ये होने के बाद फिर उधर रोड पर लेकिन इस दरमियान में तालीम बालगाँह भी लिखा तालीम बाल एक एक्ट एक का खेल है कोई नब्बे मिनट का लेकिन कमाल कमाल खेल है अच्छा उसका एक मजदार वाक्य आपसे ये बाबा उर्दू में ही ये कहा था कि भाई ये मुझे करना है परसों ड्रामा उर्दू कॉलेज शुरू हो रहा था तो उसकी ओपनिंग है और ये मुझे परसों करना ड्रामा कहने लगे कि साहब ये दो दिन में कैसे हो गए ड्रामा परसों मतलब रिहर्सल भी होती है सब मैं नहीं जानता लिखो और करो अभी मुहिम भाई की जमानत देखें कि मुहिम भाई ने सोचा और सोच के उन्होंने ये प्लाट अपने जहन में लेकर आए कि तमाम बालिग जो वो हैं वो बैठे और एक मौलवी हो मोहब्बत ही उसका नाम था ड्रामे में और वो इन सबको पढ़ाए भालि अच्छा पढ़ाए तो उन सब के सामने जाहिर है कापी भी रखी जाएगी जब कॉपी रखी जाएगी तो अब याद करने का मसला तो खत्म हो गया और उसमें कापी भी मौजूद है उनके डायलॉग और सेट का मसला ऐसे हल हुआ कि सेट कोई नहीं है एक झोपड़ी का बाहर का हिस्सा है बैकग्राउंड में वो झोपड़ी है और एक चार पाई पड़ी है उस पर वो मॉडि बैठा है और एक घड़ौची रखी है घड़ौची कहलाती जाती है जिसपे घड़े रखे जाते थे अब हमारे नए बच्चों को तो घड़ौची का पता ही नहीं होगा उस पर तीन घड़े रखे हैं उस घड़ौची के पास ये पूरे का पूरा सेट था और वो तीन घड़े रखे हैं उनका नाम रखा गया था कि इतहा एक घड़े का एक घड़े का, का नाम और एक घड़े का नाम यकीन मोहका जिसके ऊपर पाकिस्तान बना है जिस सर क्या तो, ये कहा जा सकता है कि उनके ड्रामे में तालीम बालका में जो मौलवी सब किरदार बहु मौलवी अब्दुल हक साहब का किरदार नहीं नहीं, नहीं। मौलवी अब्दुल हक साहब का तो नहीं था लेकिन बहरहाल उनसे हो सकता थे खरे साहब तो उस उनका नाम लिखा था उन्होंने ड्रामे में मौलवी मोहब्बत अली और बाकी जो लोग थे वो एक कसाई था जो मॉनिटर था कसाई ही मॉनिटर हो सकता था जो <laughs> आपने छुरा होगा वो मॉनिटर था और एक हजाम था और वो मॉनिटर का रोल जो कसाई का किया था वो किया था सुबहानी यूनुस ने और जो हजाम था वो कैरेक्टर किया था काजी वाजिद ने और बाकी और सारे बहुत से थे मैं भी उसमें एक कैरेक्टर मैंने किया था वो था विक्टोरिया वाले का कि विक्टोरिया चला था एक में तो ये लोग थे और ये सारे बैठे नीचे साथ उनके हाथ में वो काफी हैं उनकी और उस पर डायलॉग लिखे हुए और कोई मूवमेंट नहीं थी कुछ नहीं था लिहाजा रिहर्सल की जरूरत ही नहीं थी वो ड्रामा हुआ और इतना कामयाब हुआ तो हज़ारों शो हुए उसके न सिर्फ कराची में बल्कि पूरे पाकिस्तान में और माशा तो बड़ा कामयाब रहा सिर्फ वक्त की कमी है क्योंकि तो एक सवाल मैं करना चाहूँगा अदिकार के लिए मुकालमा बहुत जरूरी होता है अगर उसमें फ्लो हो एक रिदम हो कभी आपको कोई दिक्कत महसूस हुई कभी भी मोहित भाई साहब के ग्रामों में उनके मुकालमों के हवाले से उनके रिदम के हवाले से नहीं मोहन भाई के जो मुकालमे होते थे वो तो बिल्कुल एक कैजुअल अंदाज के होते थे जैसे एक शख्स आम जिंदगी में बात करता है वैसे ही वो मुकाबले दिखते थे मसा मलाबारी है तो मलाबारी की जबान में और बिल्कुल ऐसे कि वो कफ कर रहे हैं जैसे मिर्जा गालिब अंदर रोड पर थी उसमें गालिब जोरावर गालिब के जो दोस्त होते हैं उन्हें ले चलते हैं उनके जो मुकाबले थे या मैम उदही साहब के इस दाल वो मौलवी मौल उन्होंने किया था ये सारे इतने कैजुअल और इतने नेचुरल का थे कि इनके बोलने में किसी को कभी कोई तकलीफ महसूस ही नहीं बहुत नेचुरल वे में लिखा है बहुत ज्यादा ठीक है सर चूंकि वक्त की थोड़ी कमी है जी बहुत गुफ्तगु को यहाँ रोकना पड़ेगा मैं माफ़ी चाह रहा हूँ आप सब अजरा से ये तो सारी रात होती रहे तो वो रात उधर जाएगी गुफ्तु तो से हमें दूसरे जो प्रोग्राम है उनको भी ये के साथ चलना है तो आप उससे माफी चाहते हुए प्रोग्राम को यहाँ पसंद करते हैं खातिन इसके बाद का सेशन आपके सामने मकसूद साहब आपका वो बाहर जॉन एरिया हॉल में होगा